جی السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں جی, کل ہم دیکھ رہے تھے اپنی گروتھ کے ایلیمنٹ کو اور اس کی ڈسکشن چل رہی تھی اکنامک گروتھ کے حوالے سے. تو دی تھنگ دیٹ نیڈس ٹو بی انڈرسٹینڈ دیٹ ہماری اکانومی کے اندر نیشنل انکم سائیکلک موومنٹ میں چلتی ہے. وہ سائیکلک موومنٹ میں کیوں چلتی ہے وہ ہم نے ابھی دیکھا کل میں, جب ہم نے ایکسیلیریٹر اور ملٹی پلائر کا انٹریکشن دیکھا تو ہمیں پتا چلا کہ جی کہ ایک دم سے چیزیں تیز ہو جاتی ہیں اور ایک دم سے سلو ہو جاتی ہیں. انویسٹمنٹ اور انکم کا جو ایک ریلیشن شپ ہمیں ملٹی پلائر اور ایکسیلیریٹر کے اندر نظر آیا تو اسے پتا چلتا تھا کہ اگر انکم تھوڑی سی بڑھتی تھی تو انویسٹمنٹ بہت زیادہ تیزی کے ساتھ آنا شروع ہو جاتی تھی, جس سے کہ ایک اکانومی کے اندر آپ کی نیشنل انکم کے اندر اضافہ ہونا شروع ہو جاتا. اور پھر دوسری جانب ہم نے دیکھا کہ جیسے ہی آپ کی انویسٹمنٹ یا انکم میں کوئی تھوڑی سی بریک لگتی تو ایک دم سے آپ کی نیشنل انکم کے اندر کمی آنی شروع ہو جاتی اور وہ پھر نیچے کی طرف ڈاؤن ٹرن لے لیتے. تو یہ ہم نے اکانومسٹ نے اوور دی پیریڈ آف ٹائم مختلف اکانومیز کو آبزرو کر کے انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے کہا جناب یہ تو پیٹرن ہمیں بہت سی اکانومیز میں نظر آتا ہے, سائیکلک موومنٹ ہمیں اکانومیز میں نظر آتی ہیں. اس کو دیکھنے کے لیے جب انہوں نے ڈفرینٹ اس کے انالیسس کیے تو انالیسس میں ان کو پتا چلا کہ جناب یہ تو جو معاملات ہیں ان معاملات کو وی کین ڈٹرمن, وی کین انڈرسٹینڈ. اچھا جی, وہ کیسے ڈٹرمن کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی کہ ہر جو اکنامک سائیکل ہے اس میں کچھ ریکوری کا پیریڈ آتا ہے, کچھ پراسپیرٹی کا پیریڈ آتا ہے, پھر پیک پہ جاتا ہے, پھر ڈاؤن ٹرن, ریسیشن اور آپ کا تھرو میں چلا جاتا ہے اور پھر تھرو سے دوبارہ ریکوری کی طرف چلنا شروع ہو جاتا ہے. دیز آر ڈفرنٹ فیزز جو ایک سائیکل کے اندر ایک اکنامک ایکٹیویٹی کے ساتھ ساتھ ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں. اب یہ فیزز میں امپیکٹ کیا ہوتا ہے, یہ فیزز آتے کیوں ہیں اور گروتھ کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ انہوں نے کہا جی کہ گروتھ کے لیے آپ یہ کریں کہ جو آپ کا کنٹری کے اندر ہم مانیٹر کرنے کے لیے بیٹھے ہیں, ریگولیٹر جو بیٹھے ہوئے ہیں, وہ اس چیز کے اوپر نظر رکھیں کہ جب آپ کی اکانومی ڈاؤن ٹرن کے اندر جاتی ہے, ریسیشن کے اندر جانے لگتی ہے, تو کوئی ایسی پالیسیز لے کر آئیں جن سے یہ دوبارہ اکانومی ریکوری کے اندر فیز کے اندر چلی جائے اور دوبارہ پراسپیرٹی کی فیز کے اندر چلی جائے. اور پھر اگر دوبارہ سے ڈاؤن ٹرن اور ریسیشن کی طرف جانے لگتی ہے تو دوبارہ آپ کوئی ایسی پالیسیز لے کر آئیں کہ یہ ریکوری کی طرف چل پڑے. اگر تو آپ کی اکانومی اس فیز کے اندر چلتی رہے گی تو ایک سرٹن لیول آپ اٹین کر رہے ہوں گے, آپ گرو نہیں کر رہے ہوں گے آپ کی اکانومی. لیکن اگر آپ نے گرو کرنا ہے اکانومی کو تو ڈاؤن ٹرن آتے ساتھ ہی آپ کو پالیسی لے کر آئیں جو ریکوری میں ڈال دے, پھر ڈاؤن ٹرن آئے تو آپ کی پالیسی, پھر آپ اسی طرح سے, تو پھر تو آپ کی اکانومی گرو کر رہی ہوگی, آپ کی نیشنل انکم اوور دی پیریڈ آف ٹائم ایوریج نیشنل انکم ول بی گروئنگ. تو گروتھ پرپز کے لیے انہوں نے کہا جناب کہ آپ کو پالیسیز کو دیکھنا. اب وہ پالیسیز کیسے ہم لے کر آئیں؟ تو ہمیں اس کو جو اناٹومی ہے ڈفرینٹ فیزز کی اس کو سمجھنا پڑے گا. یہ آئی کیپ کا سوال بھی آیا ہوا ہے, اس نے آپ سے ایگزام میں پوچھا بھی ہے کہ آپ ایکسپلین کریکٹرسٹکس آف ایچ فیز آف اکنامک سائیکل, کریکٹرسٹکس آف ایچ فیز آف اکنامک سائیکل. پراسپیرٹی بوم پیریڈ جو ہے, پراسپیرٹی کا پیریڈ ہے ریکوری کے بعد جو پراسپیرٹی اور بوم پیریڈ ہے, اس میں کہتے ہیں جناب یہ ایسی سٹیج ہے جہاں پہ آپ کی اکانومی گرو کر رہی ہے, ایکسپینڈ کر رہی ہے, پھیل رہی ہے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ آپ کی انکم بڑھ رہی ہے, آپ کی پروڈکٹس پروڈکشنز بڑھ رہی ہیں, لوگ امپلائی ہو رہے ہیں, پرائسز اور پروفٹ انکریز کر رہے ہیں.
economy is expanding, meaning output, income, employment, profit, prices and profits should all increase. वो increase कर रही हैं. That means if this is short run aggregate supply, this is long run aggregate supply, और आपकी economy AD, तो आपकी economy इस phase के अंदर है कि economy के अंदर आपकी aggregate demand बढ़ रही है. जी सदस्य ठीक कह रहे हैं कि aggregate demand बढ़ रही है आपकी economy के अंदर, और aggregate demand बढ़ने से आपकी prices भी बढ़ रही हैं, prices बढ़ रही हैं और profits भी बढ़ रहे हैं. जब prices बढ़ेंगी तो prices बढ़ने से लोगों के profits भी बढ़ेंगे, आपकी national income में भी इजाफा आ रहा है. Output यहाँ से output इधर जा रही है, Q1 पर आ गई. National income में भी इजाफा हो रहा है, आपकी aggregate demand में भी इजाफा हो रहा है, आपकी prices में भी इजाफा हो रहा है. आप expanding economy के अंदर हैं. Expanding economy क्या effect आ रहा है इस phase के अंदर. Basic क्या है, ये जो phase हम पढ़े हैं prosperity का phase, prosperity का जो phase है, इस phase के अंदर your economy is expanding, your national income is increasing, your profits are increasing, and side by side your prices are also increasing. Prices भी increase करेंगे. इसके साथ होता क्या है, characteristics में देखें, banks जब इस तरह की situation होगी, economy के अंदर production बढ़ी होगी, तो bank भी कहेंगे यार हाँ credits ले लो, लोगों की income बढ़ रही है, लोग savings भी ज्यादा कर रहे होंगे, consumption भी कर रहे होंगे, saving भी कर रहे होंगे, savings भी बढ़ेंगी, लोग बैंकों को क्रेडिट फैसिलिटी देने में भी आसानी होगी, तो डिमांड कंज्यूमर हायर इनकम आउटपुट ग्रोथ एज ओवरऑल बिजनेस ऑप्टिमम ऑप्टिमिज्म, तो आउटपुट भी बढ़ रही है, सारी चीजें इकोनॉमी के अंदर सब कुछ अच्छा चल रहा है, बैंक क्रेडिट्स ज्यादा दे रहे हैं जिसकी वजह से प्रोडक्शन में इन्वेस्टमेंट में आपको कोई मुश्किल नहीं हो रही, आपके पास सेविंग्स भी ज्यादा हो रही हैं, आपकी इकोनॉमी में ग्रोथ हो रही है, इकोनॉमी बढ़ रही है, एक्सपेंडिंग फेज के अंदर है. लेकिन ग्रोइंग इकोनॉमी के साथ इन्फ्लेशनरी प्रेशर है, हाई डिमांड, इसका मतलब इन्फ्लेशनरी प्रेशर दो वजूहात के बिना पे, एक तो आपका ये प्राइस इन्फ्लेशनरी ट्रेंड के अंदर है, दूसरा जब प्रोडक्शन ज्यादा होगी तो क्या होगा, जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है वो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की भी तो डिमांड बढ़ेगी. तो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की प्राइसेस भी इंक्रीज होंगी आज बाय हाई डिमांड एंड इनसफिशिएंट लेवल ऑफ आउटपुट. टू टेम्पर दिस प्रेशर सेंट्रल बैंक आर लाइकली टू इंक्रीज इंटरेस्ट रेट. ये मॉनेटरी पॉलिसी में भी देखेंगे इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से क्या इश्यू आते हैं. एज आउटपुट इंक्रीजेज एंड इंक्रीजेज देयर कम ए पॉइंट वेयर इट कैन एक्सपेंड नो फर्दर विच इज व्हेन द साइकिल रीचेज इट्स पीक. आउटपुट इंक्रीजेज एंड इंक्रीजेज देयर कम ए पॉइंट वेयर इट कैन नॉट इंक्रीज फर्दर. एग्रीगेट डिमांड आपने बढ़ा ली लेकिन यहां पे एक पॉइंट आ गया जिससे आगे आउटपुट आपकी जा ही नहीं सकती. ये जो आपका YF जिसको हमने फुल एम्प्लॉयमेंट कहा हुआ, YF जिसको हमने फिर कहा जी इकोनॉमी आपने प्रोडक्टिव पोटेंशियल पे तो मोन लिया. प्रोडक्टिव पोटेंशियल का मतलब क्या है कि आपके पास जो रिसोर्सेज हैं उन रिसोर्सेज से जो आप आउटपुट ले सकते हैं वो मैक्सिमम आउटपुट आपने ले ली है. सप्लाई साइड के ऊपर इकोनॉमी अपनी पोटेंशियल पे पहुंच गई, इससे ज्यादा अब इकोनॉमी सप्लाई नहीं कर सकती, प्रोडक्ट्स गुड्स एंड सर्विसेज नहीं प्रोड्यूस कर सकती. लेकिन डिमांड साइड के ऊपर तो आप ज्यादा डिमांड कर सकते हैं ना. डिमांड साइड के ऊपर कंज्यूमर तो कह सकते हैं कि जनाब
मुझे तो पेट्रोल इतना नहीं चाहिए, मुझे तो ज्यादा पेट्रोल चाहिए, मुझे तो बिजली इतनी नहीं चाहिए, मुझे ज्यादा बिजली चाहिए, मुझे खाने की चीजें इतनी नहीं चाहिए, ज्यादा खाने की चीजें चाहिए, मुझे कपड़े इतने नहीं चाहिए, ज्यादा चाहिए, तो डिमांड साइड के ऊपर स्टिल आपका एक प्रेशर हो सकता है। वो प्रेशर अगर ज्यादा होगा तो इन्फ्लेशन सिर्फ इंपैक्ट करेगी। आप हमने यहां पे देखा था कि दिस आउटपुट गैप अगर आगे चला जाता है फुल एम्प्लॉयमेंट से, तो आउटपुट में कोई इजाफा नहीं हो सकेगा, सिर्फ और सिर्फ इन्फ्लेशन प्राइसेस के अंदर इजाफा होगा, प्राइसेस के अंदर जनरल प्राइस लेवल इंक्रीज करेंगे। क्लियर है जी? तो प्रॉस्पेरिटी के फेज के अंदर जी इन्फ्लेशनरी प्रेशर आएगा। प्रॉस्पेरिटी की फेज के अंदर आप जब तक आप प्रोडक्शन पोटेंशियल से नीचे रहते हैं, आप अपनी नेशनल इनकम के अंदर इजाफा करते रहते हैं। नेशनल इनकम के अंदर जो इजाफा होता है उसकी वजह से आपको यहां पे, क्योंकि ये जो साइकिल दिखा रहे हैं ना, ये एक साइड पे जीडीपी है और दूसरी साइड पे टाइम है, एक्स एक्सिस पे टाइम है और वाई एक्सिस पे जीडीपी है, कि जैसे जैसे टाइम गुजरता जा रहा है आपका जीडीपी बढ़ता जा रहा है। जीडीपी बढ़ने का मतलब क्या है? आपकी नेशनल इनकम बढ़ रही है, नेशनल इनकम बढ़ रही है, उसको हमने जीडीपी कहा, जीएनपी कहा। तो नेशनल इनकम आपकी इंक्रीज होती जा रही है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, बट देयर कम अ टाइम व्हेन यू कैन नॉट एक्सीड योर आउटपुट, आपकी आउटपुट इससे आगे जा ही नहीं सकते प्रोडक्शन पोटेंशियल के ऊपर आप पहुंच गए, फिर आपको क्या करना पड़ेगा? फिर अगर आप आउटपुट इंक्रीज करेंगे, आप एग्रीगेट डिमांड को इजाफा करेंगे, एग्रीगेट डिमांड में इजाफा होगा, एग्रीगेट डिमांड में इजाफा होगा, इससे आगे भी चलते जाएंगे तो क्या होगा? अब लोगों के पास इन्फ्लेशनरी प्रेशर आएगा, आप जो डिमांड है वो बड़ी है लेकिन उस डिमांड को आप कैटरफार नहीं कर पा रहे, तो कैटरफार ना करने की वजह से क्या होगा? इकोनॉमी के अंदर प्रेशर आएगा, डाउनवर्ड प्रेशर हमने देखा था। इकोनॉमी विल फील लाइक के यार अच्छा टू मच मनी फॉलोइंग टू लेस प्रोडक्ट्स। अब लोग डिमांड तो कर रहे हैं, लोगों के पास इनकम मौजूद है, पैसे मौजूद हैं, लेकिन वो प्रोडक्ट्स कम है। प्रोडक्ट्स कम होने की वजह से क्या होगा? वही 100 प्रोडक्ट जो हम मैक्सिमम प्रोड्यूस कर सकते थे उसकी प्राइस बढ़ना शुरू हो जाएगी। सब लोग सेटिस्फाई नहीं हो सकेंगे, लोगों के अंदर फ्रस्ट्रेशन आएगी, लोगों की प्राइसेस बढ़ेंगी और उनको प्रोडक्ट्स नहीं मिलेंगे, फिर डाउन टर्न स्टार्ट हो जाएगा। डाउन टर्न इकोनॉमिक एक्टिविटी बिगिंस टू स्लो डाउन। अब स्लो डाउन होगी, क्यों होगी ये जरूरी देखना। When demand begins to decrease, अब demand decrease होना शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आप एक level आ जाएगा जिस level के ऊपर जो prices पहुंच चुकी होंगी, ये prices कोई बंदा pay नहीं कर सक रहा होगा, अब demand कम होनी शुरू हो जाएगी। वो prices इतनी बढ़ जाएंगी कि आप लोग उसको purchase नहीं कर पाएंगे, लोग उसके against payment नहीं कर पाएंगे। Secondly, आपकी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो बढ़ रही होगी जिसकी वजह से प्रॉफिट्स आपके रिड्यूस हो रहे होंगे, क्रेडिट्स लोगों को नहीं मिल रहा होगा, तो इस वजह से फर्म बिगिंस टू स्केल बैक देयर प्रोडक्शन, फर्म प्रोडक्शन रोकना शुरू कर देंगी एंड इन्वेस्टमेंट प्लान्स, इन्वेस्टमेंट भी कम करेंगे। देयर इज स्टेडी डिक्लाइन इन आउटपुट प्रॉफिट प्राइसेस एंड एम्प्लॉयमेंट। आउटपुट भी कम होना शुरू हो जाएगी, प्रॉफिट्स भी कम होना शुरू हो जाएंगे, प्राइसेस भी कम होना शुरू हो जाएंगी और एम्प्लॉयमेंट भी। एंड एज डिमांड फॉल्स ऑल फर्म रिस्पॉन्ड बाय रिड्यूसिंग देयर आउटपुट, रिड्यूसिंग आउटपुट रिड्यूस करना शुरू कर देंगे। बैंक रिड्यूस द क्रेडिट दे इश्यू, बैंक्स भी क्रेडिट खत्म करना शुरू कर देंगे। फर्म्स कैंसिल ऑर्डर दैट दे प्लेस, फर्म्स ने जो परचेज रॉ मटेरियल के ऑर्डर जो दिए थे वो कैंसिल करेंगे। एंड पीपल बिगिंस टू लूज देयर जॉब which further decreases the level of aggregate demand. This eventually takes the economy into a state of recession. Okay, अब आपकी economy के अंदर
एग्रीगेट डिमांड भी कम हो रही है, अब एग्रीगेट डिमांड भी कम हो रही है, प्रोडक्शन भी लोगों ने कम करना शुरू कर दी, क्योंकि जब इस लेवल पे पहुंचे थे तो आपकी प्रोडक्शन प्राइसेस हाई हो गई थी, लोगों ने डिमांड करना कम कर दी थी, क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड हमें पता है कि प्राइसेस हाई डिमांड लो, तो डिमांड करना कम की, एग्रीगेट डिमांड रिवर्स होना शुरू हुई, एग्रीगेट डिमांड रिवर्स होना शुरू हुई, आपकी जो डिफ्लेशनरी प्रेशर है आपका वो आ गया, प्राइसेस रिड्यूस होना शुरू हुई, प्रॉफिट कम होना शुरू हुए, एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ना शुरू हो गई और आपकी डिमांड भी कम होना शुरू हुई, आपकी नेशनल इनकम भी कम होना शुरू हुई, तो आपकी स्टेट ऑफ रिसेशन की तरफ आप चल पड़ेंगे, डाउनटर्न विल प्रोवाइड यू टूवर्ड्स रिसेशन। रिसेशन एंड डिप्रेशन इसके करेक्टरिस्टिक क्या है? With unemployment levels high, income low, unemployment level अब recession के अंदर जब हुए थे unemployment level high हो गया था बिल्कुल जी, income भी low हो गई थी, consumer demand भी low हो गई, investment भी low, economy slipped into state where output remains very low, economy state में आ जाती है जहां पे output बहुत कम रह जाती है, economic activities स्नेल की स्पीड पे बिल्कुल स्लो एक्टिविटीज हो जाती हैं, लोगों के अंदर खरीदने की शक्त नहीं, लोग प्रोड्यूस करने वाले प्रोड्यूस नहीं करते इसी वजह से, क्योंकि एग्रीगेट डिमांड कम होगी हुई है, आपकी इकोनॉमी एक डाउनवर्ड डाउनटर्न स्टेट के अंदर आ जाती है, हर बंदा स्टैंड स्टिल के ऊपर ही चल जाता है, स्टेटस को के ऊपर ही रहने की कोशिश करता है, उसे एक्सपेंड करने की उस इनर्शिया को तोड़ने की कोशिश मुश्किल हो जाती है। Unutilization of resources, underutilization of resources, as machinery lies dormant, business confidence is extremely low, as profit and prices go lower and lower. Economic activity is at its lowest, meaning the business cycle is at its through, वो through से गुजर रहा है। तो जब ये सारी चीजें होती हैं, फिर क्या होता है कि economic activity यहाँ पे रह नहीं सकती, रुक नहीं सकती। आपकी मजबूरी है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज में फिर दोबारा से कुछ ना कुछ काम उसके अंदर पॉजिटिविटी की तरफ जाना ही जाना है। जब कुल प्रोडक्शन वाले प्रोडक्शन करने के तैयार नहीं होते, डिमांड करने वाले डिमांड नहीं करने को तैयार होते, फिर भी एक एक्टिविटी एक लेवल आता है जिससे नीचे जा ही नहीं सकते। फ्रॉम द लो पॉइंट देयर इज एन इंक्रीज इन लेवल ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी एज डिमांड बिगिंस टू इंक्रीज स्लाइटली। With an increase in demand, production increases, causing an increase in investment. अब जब prices decrease होती हैं, तो prices decrease होने से क्या होता है? Low price, high demand. Prices decrease हुई, decrease हो के नीचे आ गई, जब prices decrease हुई, तो demand high हुई. Demand high हुई, तो आपकी production activity start हुई. Production activity start हुई, तो investment start हुई. Investment start हुई, तो लोगों ने इनकम बनना शुरू हुई, इनकम नेशनल इनकम में इजाफा, नेशनल इनकम में इजाफा हुआ, लोगों ने सेविंग करना शुरू की, सेविंग करना शुरू की तो बैंक्स के पास क्रेडिट देने के लिए पैसे आ गए, बैंक्स ने क्रेडिट पे पैसे दिए तो इन्वेस्टमेंट और बढ़ी, इस तरह से एक एक्टिविटी दोबारा से चलना शुरू हो जाती है और दोबारा से आपकी इकोनॉमी के अंदर रिकवरी और फिर प्रॉस्पेरिटी के मामला आ जाते हैं, आपकी एग्रीगेट डिमांड फिर से बढ़ना शुरू होती है, फिर आप एक प्रोडक्शन पोटेंशियल के ऊपर पहुंचते हैं, फिर उससे आगे जाना शुरू होते हैं, तो फिर इन्फ्लेशनरी प्रेशर आता है, फिर इन्फ्लेशनरी प्रेशर के ऊपर प्राइसेस इंक्रीज होती हैं, उसकी वजह से डिमांड आपकी डिक्रीज होती है, डिमांड डिक्रीज होती है तो फिर डिफ्लेशनरी प्रेशर आता है, इकोनॉमी आपकी डाउन टर्न के अंदर चली जाती है, रिसेशन के अंदर चली जाती है, फिर दोबारा से, तो ये साइकिल चलता रहता है। दिस कॉजेज रिकवरी के अंदर steady rise in output, income and business confidence. This leads an increase in investment, somewhat helped by bank increasing credit. Assets in the economy begins to utilize again and level of GNP increases once more. As this continues, the economy then enter a phase of prosperity and cycle continues. Or wo kya se kehte the har kahani ke end pe? They live happily ever after. तो ये जो कहानी है ये साइकिल चलता ही रहता है और इसके मामलात फिर इसी तरीके के मामलात चलते ही रहते हैं। अंडरस्टैंड जी, ये जो प्रॉस्पेरिटी उसके अंदर हमारी करैक्टरिस्टिक्स ऑफ इकोनॉमी
of the faith, and then downturn and recession, and through and recovery, then prosperity, then downturn. वो एक एक्टिविटी चलता रहेगी, लेकिन इसकी रीजनिंग हमें पता होनी चाहिए. दिस रीजनिंग दैट नीड्स टू बी अंडरस्टूड के प्रॉस्पेरिटी के अंदर एग्रीगेट डिमांड बढ़ रही है, आपकी नेशनल इनकम में इजाफा हो रहा है, क्रेडिट्स बढ़ रहे हैं, आपके सारे लोग प्रॉफिट्स में इजाफा है, लेकिन दूसरी जानब प्राइस में भी इजाफा है. प्राइस में इजाफा इन्फ्लेशनरी ट्रेंड देगा, और अल्टीमेटली एक लेवल आएगा जब प्राइसेज इतनी हाई हो जाएंगी कि डिमांड कम होना शुरू हो जाएगी. जब डिमांड कम होगी तो डेफिनेटली आपके जो प्रोड्यूसर्स हैं वो अपनी प्रोडक्शन कर्टेल करेंगे, प्रोडक्शन कर्टेल करेंगे तो आप रिसेशनरी मोड के अंदर चले जाएंगे और फिर एक डिप्रेशन के लेवल पर पहुंच जाएंगे. प्राइसेस रिड्यूस होना शुरू हो जाएंगी, जब प्राइसेस रिड्यूस होंगी तो अल्टीमेटली प्राइसेस रिड्यूशन आपकी डिमांड में इजाफे का बायस बनेगी. जब डिमांड में इजाफा होना शुरू होगा तो फिर दोबारा से साइकिल दोबारा से चलना शुरू हो जाएगा. क्लियर है जी? फिर काजी के इकोनॉमी की ये जो आपने बातें कही, बहुत अच्छी बातें कह दी आपने, गुड. लेकिन इकोनॉमी की जो किस तरीके के साथ हम समझ सकते हैं कि यार इकोनॉमी इस वक्त रिसेशन की फेज के अंदर है, इस वक्त प्रॉस्पेरिटी की फेज के अंदर है, इस वक्त डाउनटर्न के फेज स्टार्ट होने लगा है. तो आपने तो कहा है कि जी के जो रेगुलेटर है, जो गवर्नमेंट है, वो इस चीज के ऊपर नजर रखे कि जैसे ही डाउनटर्न का फेज स्टार्ट होने लगे, जैसे ही रिसेशन की तरफ जाने लगे, तो वो फिर दोबारा से कोई ऐसी पॉलिसी लेकर आए कि आपकी इकोनॉमी के अंदर डिमांड दोबारा से बढ़नी शुरू हो, प्रोडक्शन दोबारा से बढ़नी शुरू हो, प्रोडक्शन रिड्यूस ना होनी शुरू हो जाए. अगर प्रोडक्शन रिड्यूस होगी तो दोबारा से आप रिसेशन की तरफ चले जाएंगे. तो वो प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए क्या एक्टिविटी करे, उसको कैसे पता चलेगा कि जनाब ये चीजें मैं नजर रखूं कि एम्प्लॉयमेंट कम होना शुरू हो जाए, वो सारी मामलात को पता कैसे चलेगा? हाउ दे विल गेट होल्ड ऑफ दिस थिंग. तो उसके लिए जनाब उन्होंने कहा कि एक काम करते हैं, आपको कुछ इंडिकेटर्स बता देते हैं, उन इंडिकेटर्स के ऊपर आप नजर रखें. जिस तरह गाड़ी चलाते हुए देखते हैं ना आप, आपको रेस की स्पीड आपके सामने होते हैं, उन इंडिकेटर्स. जी आवाज भाई, जी आवाज आ रही है? जी डिस्टॉर्शन थी. अच्छा जी, अब कुछ बेहतर है? अच्छा जी, तो वो जो इंडिकेटर्स हैं, जो इंडिकेटर्स हैं, वो इंडिकेटर्स आपको आपकी गाड़ी की सिचुएशन के बारे में बता रहे होते हैं कि पेट्रोल अगर फुल है तो इंडिकेट कर रहा है कि यू कैन ड्राइव अलोंग, और अगर पेट्रोल खत्म हो रहा है तो आपको देखना पड़ेगा कि जी कि आपने अपनी गाड़ी को कैसे लेकर चलना है. तो इसी तरह से आपकी इकोनॉमिक इंडिकेटर्स कुछ होते हैं. वो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स आपको आइडेंटिफाई कर देते हैं कि आपकी इकोनॉमी की कंडीशन कैसी है. उन इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को तीन हिस्सों में तकसीम करते हैं. तीन टाइप्स ऑफ इंडिकेटर्स आर आइडेंटिफाइड हियर. लीडिंग इकोनॉमिक इंडिकेटर्स, को इंसिडेंट इकोनॉमिक इंडिकेटर्स, एंड लैगिंग इकोनॉमिक इंडिकेटर्स. तीन हिस्सों के अंदर तकसीम किया कि लीडिंग, को इंसिडेंट एंड लैगिंग. लीडिंग कौन से हैं? ये ऐसे इंडिकेटर्स हैं जो कि आपको फ्यूचर को प्रेडिक्ट करने की सलाहियत दे सकते हैं कि कोई काम होने से पहले, अभी इकोनॉमिक एक्टिविटी डाउनटर्न के अंदर नहीं गई, लेकिन आप अगर इन इंडिकेटर्स के ऊपर नजर रखेंगे तो आपकी इकोनॉमी की जो डायरेक्शन है उसको आप देख सकेंगे, यार ये काम होने वाला है. आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा, अंदाजा हो जाएगा उन चीजों से. फिर कोइंसिडेंट इंडिकेटर्स कौन से हैं? कोइंसिडेंट्स ऐसे इंडिकेटर हैं जो कि करंट जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज हो रही हैं उन्हीं से ही वो हम इंडिकेटर्स लेते हैं, और उनको देखकर आपको इकोनॉमी की करंट
पोजीशन करंट स्टेट आपको नजर आ जाएगी। और लैगिंग इकोनॉमिक इंडिकेटर्स कौन से हैं? ये वो इंडिकेटर्स हैं जो काम हो जाने के बाद पास्ट को एनालाइज करके आप असेस कर सकेंगे कि आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज की कंडीशन क्या रही थी, आप इकोनॉमिक प्रोग्रेस को, पास्ट की इकोनॉमिक प्रोग्रेस को असेस कर सकेंगे। दैट इज क्लब्ड एज लैगिंग इकोनॉमिक इंडिकेटर। क्लियर है जी? तो लीडिंग के अंदर कौन कौन से हैं? लीडिंग इकोनॉमिक इंडिकेटर्स में कहते हैं जनाब, ये आप नजर रखिए, इंडेक्स ऑफ बिजनेस कॉन्फिडेंस, के आपके बिजनेसमैन का आपकी इकोनॉमी के ऊपर कितना कॉन्फिडेंस है। हर इकोनॉमी चलती किस तरह से है? बिजनेस के साथ ना, प्रोडक्शन प्रोसेस सामने सारा देखा। तो अगर आपका बिजनेसमैन, और बिजनेसमैन क्या करता है, बिजनेसमैन आज बिजनेस स्टार्ट करेगा तो शायद प्रोडक्शन स्टार्ट, फैक्ट्री लगाएगा तो उसकी प्रोडक्शन, लेकिन तो एक साल बाद, दो साल बाद वो शायद रेवेन्यू कमाना शुरू करेगा। तो अगर आपकी इकोनॉमी के अंदर लोगों का, बिजनेसमैन का कॉन्फिडेंस मौजूद है तो वो आपकी इकोनॉमी के अंदर इन्वेस्टमेंट को बरकरार रखेंगे। कॉन्फिडेंस के साथ आपको फ्यूचर को प्रेडिक्ट करने की आपके लिए सहूलत कर देंगे। देन मैन्युफैक्चरर्स न्यू ऑर्डर्स, अगर इकोनॉमी के अंदर इकोनॉमिक एक्टिविटीज चल रही हैं और आपके पास जो मैन्युफैक्चरर हैं उसके पास अगले 6 महीने के, 7 महीने के, साल के ऑर्डर्स होते हैं, जैसे मिलेट ट्रैक्टर से, मिलेट में हमारे पास 6 महीने तक की प्रोडक्शन एडवांस में बुक्ड होती थी, और जब इकोनॉमिक एक्टिविटीज रिड्यूस होती थी हमारी प्रोडक्शन एडवांस बुकिंग हमें बता देती थी कि आजकल इकोनॉमिक एक्टिविटीज लो है, कहते कि हमारी सेल हो जाती थी लेकिन जो बुकिंग के ऑर्डर रह जाते थे वो सिर्फ 4 महीने के रह जाते थे या नेक्स्ट 3 मंथ्स की प्रोडक्शन की ऑर्डर बुकिंग रह जाती थी। तो उससे आइडिया आ जाता था कि यार इकोनॉमिक एक्टिविटीज आर स्लोइंग डाउन, इकोनॉमिक एक्टिविटीज आर इन स्लो मोड, बजाय सिर्फ 6 महीने को मेंटेन करते ऑर्डर, एडवांस ऑर्डर्स वो हमारे 6 महीने या उससे आगे बढ़ते, लोगों के अंदर प्रेशर आ रहा है, लोग मजीद बुकिंग करवाने के अंदर इंटरेस्टेड नहीं होते जा रहे। तो इसी तरह से आपको आइडिया रहता है। न्यू बिल्डिंग परमिट फॉर प्राइवेट हाउसिंग, बिल्डिंग परमिट हमारे यहाँ तो हम लोग LDA को और बाकी लोगों को इतना इंपॉर्टेंस नहीं देते, वरना जो भी आपने बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करनी होती है किसी भी इलाके में उसकी अप्रूवल लेनी होती है, उसका नक्शा पास कराना, हमने अक्सर बेशतर आपने बात सुनी होगी, नक्शा पास कराना होता है कि जनाब ये जो बिल्डिंग हम है ये बनाने लगे। तो अगर गवर्नमेंट इस चीज के ऊपर नजर रखे कि जी के कितने नक्शे पास हो रहे हैं हमारे पास से, तो गवर्नमेंट को आइडिया हो जाएगा कि इतनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज अभी फ्यूचर में होनी है, लोग अभी बिल्डिंग बनाएंगे, इकोनॉमिक एक्टिविटी कंस्ट्रक्शन करेंगे, कोई और काम करेंगे, तो लोगों का एक तो कॉन्फिडेंस है कि मेरे पास इतने पैसे होंगे कि मैं ये काम कर लूंगा, सेविंग्स होंगी, और दूसरा आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज भी इतनी जनरेट होंगी। देन मनी सप्लाई, मनी सप्लाई हमने चैप्टर 11 भी पढ़ना है, मनी सप्लाई से अगर इकोनॉमी के मनी सप्लाई आपकी पैसों की, अगर पैसा इजाफा हो रहा है, मनी सप्लाई के अंदर इजाफा हो रहा है, मनी सप्लाई सर्कुलेशन बढ़ रही है, अब मनी सप्लाई में इजाफा ये तो नहीं होता कि कोई नोट छापने शुरू कर देंगे आप जी, आवाज जी, आवाज का क्या सिचुएशन है ना? अच्छा कट जाती है, चले अल्लाह हेल्प करे आप ना कटे। तो मनी सप्लाई ये तो नहीं है कि जी के आपने को नोट छापने शुरू कर दिए, लेकिन वो मनी सप्लाई की यहाँ पे बात कर रहे हैं कि सर्कुलेशन कितनी हो रही है। 100 रुपए का नोट है तो वो एक ही हाथ में है या 100 रुपए का नोट एक शख्स के पास जाता है, फिर दूसरे शख्स के पास, फिर तीसरे शख्स के पास,
तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज जब ज्यादा होंगी तो मनी सर्कुलेशन ज्यादा होगी, और अगर इकोनॉमिक एक्टिविटीज कम होंगी तो मनी सर्कुलेशन कम होगी। क्लियर है ना? तो ये लीडिंग इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं। कोइंसिडेंट इकोनॉमिक इंडिकेटर्स कौन से हैं? नंबर ऑफ पीपल इन एम्प्लॉयमेंट। आज लोग एम्प्लॉयमेंट, आज के दिन में मुझे देखना हो, बात करनी हो, देखना हो, चेक करूं कि ना पाकिस्तान में कितने अनएम्प्लॉयड लोग हैं, तो मुझे पता चल जाएगा कि यार अभी भी हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज फुल पोटेंशियल पे नहीं पहुंची। प्रोडक्शन पोटेंशियल और अनएम्प्लॉयमेंट स्टिल देयर। तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज को बढ़ने की जरूरत है। इकोनॉमिक एक्टिविटीज, वी आर ए ग्रोइंग इकोनॉमी, डेवलपिंग इकोनॉमी, डेवलपिंग नेशन। तो नंबर ऑफ पीपल एम्प्लॉयड से हमें पता चल जाएगा कि कितने अनएम्प्लॉयड हैं, और उससे पता चलेगा कि जी कि हाँ हमें मजीद प्रोडक्शन पोटेंशियल को बढ़ा सकते हैं। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, आज के दिन की इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन से हमें पता चलेगा इकोनॉमिक एक्टिविटीज किस तरह से है। सीमेंट की प्रोडक्शन देखें कितनी है, अगर सीमेंट की प्रोडक्शन 10 लाख टन हो रही है, कल की प्रोडक्शन से आज प्रोडक्शन बेहतर हो रही है और सीमेंट की प्रोडक्शन हो रही है, ऐसा नहीं हुआ कि सीमेंट की फैक्ट्रियां बंद हो जाएं। कोई गाड़ियों की प्रोडक्शन हो रही है, गाड़ियों की फैक्ट्रियां बंद नहीं हुई, आपकी टेक्सटाइल की प्रोडक्शन। तो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, आज के दिन जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन हो रही होगी उससे हमें पता चल जाएगा कि हमारी इकोनॉमिक सेंस क्या है, इकोनॉमी की स्ट्रेंथ है नहीं है। जैसे ही डाउन टर्न शुरू हो जाएगा, आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज रुकना शुरू हो जाएंगी, आपकी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन रुकना शुरू हो जाएगी, कुछ इंडस्ट्रीज बंद हो जाएंगी, कुछ इंडस्ट्रीज चलेंगी, कम होना शुरू हो जाएगी। लेकिन आपकी करंट सिचुएशन आपको बताएगी, इंडिकेट करेगी। पर्सनल इनकम, लोगों की पर्सनल इनकम में आज के दिन की प्रोडक्शन, पर्सनल इनकम हमें बताएगी कि लोगों के पास सेविंग्स के लिए पैसे हैं नहीं है, लोगों के कंजम्पशन के लिए पैसे हैं नहीं है। तो वो पर्सनल इनकम को अगर हम कैलकुलेट कर सके आज की, तो हमें आइडिया हो जाएगा, क्योंकि आज के दिन ही है ना। अगर आप लोग फॉर एग्जांपल आज के दिन, यार मेरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज बेहतर है, क्यों? क्योंकि आज मेरी जेब में 10,000 रुपया है। तो भाई आपकी पर्सनल इनकम इस वक्त आपके पास 10,000 रुपया है, यू कैन स्पेंड इट और सेव इट। तो अगर इकोनॉमी के लोगों की पर्सनल इनकम को वी कैन जज ऑन स्पेसिफिक डेट, सो वी विल बी एबल टू डिटरमिन के जी के ये पैसे यहाँ सेविंग्स में जाएंगे, अगर सेविंग्स में जाएंगे तो इन्वेस्टमेंट में जा सकते हैं, और अगर कंजम्पशन में जाएंगे तो कंजम्पशन से हमें पता है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम के जरिए से के जी के कंजम्पशन से इकोनॉमिक एक्टिविटीज जनरेट होंगी, और अगर पर्सनल इनकम कम होगी तो हमें पता चल जाएगा कि कम इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होगी। पर्सनल इनकम अगर लेवल ज्यादा होंगे तो ज्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होगी। मैन्युफैक्चरिंग एंड ट्रेड सेल, जो सेल कर रहे हैं आपने ट्रेडिंग के अंदर, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, आज के दिन सेल्स अगर हो रही हैं तो इसका मतलब है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज चल रही हैं, अगर सेल्स नहीं हो रही तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज रुक गई हैं। तो ये को इंसिडेंट इंडिकेटर्स हैं, जो जिस वक्त हो रहा है करंट सिचुएशन को उसको बता रहा है। और ये लैगिंग इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं। लैगिंग इकोनॉमिक इंडिकेटर्स में आपके पास आपके जो कंज्यूमर इंडेक्स, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है जी। अब ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है? लेवल ऑफ इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन कितना से कैलकुलेट करते हैं? यार अच्छा, पिछले साल ये कितने की थी और इस साल में ये कितने की हो गई है, तो आपको कंपैरिजन करना पड़ता है हिस्ट्री के साथ, हिस्ट्री को देखना पड़ता है। तो इन्फ्लेशन इज ऑलवेज कैलकुलेटेड ऑन द बेसिस ऑफ द पास्ट ट्रांजेक्शन। ऐसा ही है ना, आज के दिन में ये कितने की बिक रही है, आज के दिन में ये कितने क्या प्राइस है, वो पास्ट की ट्रांजेक्शन है। कल इसकी कीमत कितनी होगी, कल कितनी प्राइस होगी, वो भी हमें नहीं पता, लेकिन इन्फ्लेशन कैलकुलेट होगी जो ट्रांजेक्शन हो चुकी हुई है उनकी बेस के ऊपर। तो इसलिए ये लैगिंग इकोनॉमिक इंडिकेटर है। एवरेज ड्यूरेशन ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, कि लोग कितनी अरसे तक अनएम्प्लॉयड रहे। एक बंदे ने जॉब छोड़ी, उसको दूसरी जॉब ढूंढने में, दूसरी जॉब मिलने में उसको कितना टाइम लगा, तो ये भी पास्ट की ट्रांजैक्शन को देखते हुए, पास्ट हिस्ट्री को देखते हुए हमें देखना पड़ेगा। फिर इंटरेस्ट रेट्स भी इंडिकेटर होता है कि अगर इंटरेस्ट रेट लो हो रहे हैं,
तो उसका क्या होगा कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट आएगी, इन्वेस्टमेंट ज्यादा होगी और उससे इकोनॉमिक, और इंटरेस्ट रेट अगर कम हो बढ़े हैं तो उससे क्या है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज कम होंगी और लोग, आप अपनी इन्फ्लेशनरी प्रेशर को रिड्यूस करना चाह रहे हैं, इसको रोकना चाह रहे हैं, और एवरेज इनकम लैगिंग इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं कि एवरेज इनकम कितनी थी पिछले साल में, उससे पिछले साल कितनी थी, एवरेज इनकम पर कैपिटा इनकम बढ़ी है कम हुई है, उससे पता चल जाएगा। क्लियर है जी? लेट्स कंक्लूड हियर, लेट्स मीट टुमारो इंशाल्लाह। बेनिफिट्स ऑफ ग्रोथ भी आप इसको देख लेंगे और एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज हमने देखे थे, ये भी क्वेश्चन पूछा गया हुआ है, बेनिफिट्स ऑफ ग्रोथ और उस तरह की। ओके जनाब, अल्लाह हाफिज़।